નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો હું છું તમે જોઈ રહ્યા છો ગુજરાતી મિત્રો અગાઉ વિડીયોમાં આપણે પ્રશ્ન બે નું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન જોઈ ચૂક્યા છીએ આજે હું તમને પ્રશ્ન ત્રણ અ અને બ સમજાવવા જઈ રહ્યો છું એમાં નિર્લિખિત પ્રશ્નો ઉત્તર એક એક વાક્ય મેં કાવ્ય નંબર વન પ્રશ્ન એક દુનિયા કોધી બેટી ક્યાં કરેગી तो दुनिया को समझने के लिए बेटी पढ़ लिख कर अपनी बुद्धि का विकास करेगी दूसरा क्वेश्चन बेटी तारा बनकर क्या करेगी तो बेटी तारा बनकर दूसरों को सहारा देगी नंबर तीन बेटी अपने पाँव पर कैसे खड़ी होगी तो बेटी अपने पाँव पर पढ़ लिख कर अपनी मेहनत से खड़ी होगी काव्य फाइव प्रश्न एक कवि ने किसे धरती की शान कहा है कवि ने मनुष्य को धरती की शान कहा है दूसरा क्वेश्चन कवि ने मनुष्य को क्या पहचानने के लिए कहा है कवि ने मनुष्य को अपनी शक्ति पहचानने के लिए कहा है नंबर तीन महाकाल कहा छिपा है महाकाल मनुष्य की छाती में छुपा हुआ है नंबर फोर मनुष्य किसके समान धीरे मनुष्य धरती के समान धीरे प्रश्न त्रौ ब निम्नलिखित प्रश्न के उत्तर लिखिए काव्य वन बेटी पढ़ लिख कर क्या करेगी बेटी पढ़ लिख कर और मेहनत कर अपने पैरों पर खड़ी होगी वह सारी दुनिया को देखेंगी और समझेगी इस तरह बेटी आगे बढ़ेगी और दुनिया को दिखा देगी कि वह किसी भी बात में किसी से कम नहीं है नंबर दो बेटी की क्या क्या तमन्नाएं हैं बेटी तारा बनना चाहती है वह धरती पर चांद की तरह चमकना चाहती है उसकी इच्छा दुनिया रूपी बाग में खिलने वाला पुल बनने की है वह तितली बनकर हवा को चूमना चाहती है इस तरह बेटी के दिल में कई तरह की तमन्नाएँ हैं। नंबर तीन बेटी की तरह आप किसी का सहारा बनने के लिए क्या करेंगे तो आंसर बेटी की तरह मैं किसी का सहारा बनने के लिए पहले स्वयं को सहारा देने लायक बनाऊंगी मैं खूब पढ़ूंगा यानी कि खूब पढ़ूंगी और फिर धन कमाऊंगी। धन से मैं दूसरों की मदद करूंगी। मैं गरीब विद्यार्थियों की पढ़ाई लिखाई में पूरी मदद करूंगी। लाचार गरीबों को इलाज का प्रबंध करूंगी। बेरोजगारों को कोई ना कोई काम दिलाऊंगी। इस तरह दूसरों को सहारा देने की मैं पूरी कोशिश करूंगी काव्य फाइव नंबर वन अन्य जीवों से मनुष्य मान कैसे है मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने संबंधी की विशेष बुद्धि है इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं मनुष्य को वाणी का वरदान मिला है उसके पास भाषा की शक्ति है इसके बल पर उसने सभ्यता और संस्कृति का विकास किया है इस प्रकार मनुष्य अन्य जीवों की अपेक्षा महान है नंबर दो जीविक क्षेत्रों में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है रासायनिक खाद और ट्रैक्टर बनाकर कृषि क्षेत्र में अनाज का उत्पादन बढ़ाया है विद्युत शक्ति से बने वाले मशीनों द्वारा उसने औद्योगिक क्षेत्र में कपड़ा प्लास्टिक रबर आदि से तरह तरह के उत्पादन किए हैं टेलीफोन मोबाइल ईमेल आदि के द्वारा संचार व्यवस्था में क्रांतिकारी बदलाव आया है इस तरह विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने प्रगति की है नंबर तीन मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या हो सकता है मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो धरती पर पापों का बढ़ने से रोका जा सकता है दुनिया में बदलने वाले पशुता कम हो सकती है इस प्रकार मनुष्य यदि हिम्मत से काम करे तो दुनिया को बदल जा बदल सकता है क्वेश्चन नंबर तीन निर्मिखित नारियों के बारे में चार पांच वाक्य लिखे श्रीमता इंदिरा गांधी राजनीति इनका जन्म 19 नवंबर 1917 को इलाहाबाद में हुआ था इनकी शिक्षा इलाहाबाद और शांति निकेतन में हुई थी पिता भारत के पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के सानिध्य में रहकर उन्होंने राजनीति का अनुभव प्राप्त किया सन उन्नीस में भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी उन्नीस में पोखरण में पहला परमाणु विस्फोट हुआ दुनिया चकित रह गई सन में भारत पाकिस्तान युद्ध में पाकिस्तान बुरी तरह पराजित हुई और बांग्लादेश नामक नए राष्ट्र का जन्म हुआ नंबर दो कल्पना चावला अंतरिक्ष विज्ञान कल्पना चावला का जन्म हरियाणा प्रांत के करनाल जिले में हुआ था उन्होंने आरंभिक शिक्षा मॉडल टाउन करनाल के टैगोर विद्यालय से प्राप्त की इंजीनियर की शिक्षा पंजाब इंजीनियर कॉलेज चंडीगढ़ से प्राप्त की इसके बाद भी अमेरिका गई और टेक्सटाइल विश्वविद्यालय से एसस्टेंट इंजीनियर में एमएससी की डिग्री हासिल की नंबर तीन श्रीमती सावित्री बाई फुले स्त्री शिक्षा इनका जन्म सन अठारह में हुआ था पति ज्योतिराव फुले से मराठी में शिक्षा प्राप्त की सन अठारह में कन्याशाला खोली जो भारत की पहली कन्याशाला थी पूरा जीवन शिक्षा के प्रचार प्रसार में बिताया वे महाराष्ट्र की प्रथम प्रशिक्षित महिला अध्यापिका थी नंबर फोर मैडम क्यूरी भौतिक विज्ञान मैडम क्यूरी का जन्म सात नवंबर अठारह को पोलैंड के वारसा शहर में हुआ था हाई स्कूल तक की शिक्षा वारसा में प्राप्त की विज्ञान का उच्च अध्ययन पेरिस में किया उन्हें यूरेनियम की खोज के लिए सन 1935 में नोबेल पुरस्कार मिला नंबर फाइव सरोजिनी नायडू साहित्य सरोजिनी नायडू का जन्म तेरह फरवरी अठारह को दक्षिण भारत के हैदराबाद नगर में हुआ पिता गोरनाथ चट्टोपाध्याय निजाम राज्य के में शिक्षा विभाग में उच्च अधिकारी थे उन्होंने पुत्री की शिक्षा के लिए अंग्रेज और फ्रेंच अध्यापक नियुक्त किए सरोजिनी के, के शुरू से ही काव्य रचना के प्रति लगाव था उनके गोल्डन थे, गोल्डन थेसोल्ड और ब्रोकन विन्स काव्य संग्रह बहुत प्रसिद्ध हुए अपने मधुर कंठ के कारण उन्हें भारत कोकिला कहा जाता है उन्होंने स्वतंत्र आंदोलन में सक्रिय भूमिका अदा की प्रश्न निम्नलिखित पूर्ण कीजिए नंबर वन बेटी हूं बेटी में तारा बनूंगी तारा बनूंगी सहारा बनूंगी बेटी हूं बेटी गगन पे चमके चंदा में धरती पे चमकूंगी धरती पे चमकूंगी मैं उजियारा करूंगी बेटी हूमी बेटी दूसरी बढ़ूंगी लिखूंगी मैं मेहनत करूँगी अपने पाँव पे चलकर मैं दुनिया को देखूंगी दुनिया को देखूँगी मैं दुनिया को समझूंगी नंबर तीन फूल जैसे सुंदर में बागों में खेलूँगी तितली बनूंगी मैं हवा को चूँगूँगी हवा को चूँगूंगी नाचूंगी गाऊँगी तो विद्यार्थी मित्रों तमने हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो में लाइक करो कमेंट करो शेयर करो सब्सक्राइब जरूर करो धन्यवाद